हेलो एवरीवन, आप सभी का एएसटी एजुकेशन में स्वागत है। आज के हमारे इस वीडियो में देखेंगे कि ये जो डेल का लैपटॉप है इसके स्पीकर ख़राब है तो इसको कैसे चेंज करें। तो इसके लिए सबसे पहले आप इसे ओपन कर लीजिए। तो ओपन करने के लिए आपको सिर्फ एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी, वो आप कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये जो स्क्रू हैं ये आप खोल सकते हैं, सारे के सारे स्क्रू, जिसमें से सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ये बैटरी को रिमूव करना होगा। ये बैटरी को रिमूव करने के बाद इसके बाद आपको दो स्क्रू और देखने को मिलेंगे, तो ये भी आप ओपन कर लीजिए। इसके बाद ये वाला जो स्क्रू जब आप ओपन करेंगे तो इस पैनल को निकाल लीजिए बाहर। इसको निकालने के बाद यहाँ पे एक और स्क्रू आपको देखने को मिलेगा जो हार्ड डिस्क का होगा, तो उसे भी निकाल के आप हार्ड डिस्क को रिमूव कर लीजिए। तो ये हार्ड डिस्क रिमूव हो जाएगी। इसके बाद सिंपली इस लैपटॉप को आपको ओपन करना है। तो ओपन करने के लिए सबसे पहले ये वाला स्क्रू आपने खोल लिया हो तो ये डीवीडी राइटर भी आप निकाल के अलग कर लीजिए। जब ये दोनों चीज़ें आप निकाल लें इसके बाद आप इसे सिंपली ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख रही होगी एक लाइन, तो इसी में आप नेल्स के थ्रू और किसी भी टूल्स के थ्रू आप इसे ओपन कर सकते हैं। जब ये पैनल पूरा यहाँ से ओपन हो जाए उसके बाद आप इसे ओपन करिए और किसी भी टूल की हेल्प से इस कीबोर्ड को निकालिए। इस कीबोर्ड को निकालने के बाद ये यहाँ पे इसका प्लग है, तो इसे ओपन करके और कीबोर्ड को भी निकाल के अलग रख दीजिए। यहाँ पे आपको कुछ स्क्रू देखने को मिलेंगे, जैसे 1, 2 और ये तीन स्क्रू हैं, तो आप इन 3 स्क्रू को भी ओपन कर लीजिए। और फिर उसके बाद ये जो जितने भी प्लग्स हैं छोटे छोटे, इन्हें इजेक्ट कर दीजिए, ताकि जब आप इसे ओपन करें तो कोई भी प्लग है जो आपका वो रिमूव या डिस्ट्रॉय ना हो। ये ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे आपको ये एक पैनल दिख रहा होगा जिसमें एक यूएसबी है, तो आप इसे निकाल लीजिए। और इसके बाद सिंपली ये स्पीकर्स हैं आपके, तो इन्हें आप अलग कर लीजिए यहाँ से। तो ये बहुत ही इजीली अलग हो जाएंगे। और ये इसका प्लग है, तो इसे आप रिमूव कर दीजिए। फिर आप नॉर्मली इंटरनेट के थ्रू आप स्पीकर को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, तो आप उसे ऑनलाइन ऑर्डर करिए। ये आपको स्पीकर ऑनलाइन आ जाएंगे आपके, जो भी इसकी रेट हो आपके मॉडल के हिसाब से। फिर इसमें कुछ स्ट्रिप हैं, तो आप इन स्ट्रिप को निकाल दीजिए ताकि जब ये आप लगाएं तो ये वहीं पे चिपक जाएं। तो ये जितनी भी इसमें 4 स्ट्रिप लगी हैं, तो मैं चारों को निकाल देता हूँ। और इसमें वायर की जगह दी हुई है, तो उसी जगह पे आप वायर को जो है सेट कर दीजिए। तो ये आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये वायर ऐसे ही लगाने हैं आपको, जैसे आप निकालें बिल्कुल एज इट इज़ वायर को वैसे ही सेट कर दीजिए। जब ये सारा काम हो जाए आप ये वायर को फिट कर लें। इसके बाद ये जो इसका प्लग है इसे आप इसमें लगा दीजिए, इसके कनेक्टर में। ये इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा। ये स्पीकर्स आपके लग चुके हैं। अब आप सिर्फ इस पैनल को वापस से बंद कर दीजिए और फिर लैपटॉप को ऑन करके देखिए और स्पीकर को चेक कर लीजिए। इसके बाद जब आप इसे वापस फिट करेंगे तो ध्यान रखें कि कीबोर्ड को आप बहुत ही अच्छे से इसमें प्लग करें, क्योंकि अगर कीबोर्ड सही से नहीं लगेगा तो मे बी कीबोर्ड वर्क नहीं करेगा ठीक से। फिर वापस से जैसे जैसे आपने चीज़ों को रिमूव किया था वैसे ही चीज़ों को प्लग इन कर दीजिए। जैसे हार्ड डिस्क निकाली हुई थी आपने, तो हार्ड डिस्क को लगा दीजिए। डीवीडी राइटर निकाला हुआ था, तो डीवीडी राइटर को लगा दीजिए। और इसके बाद सिंपली आप जो भी स्क्रू हैं तो उन सारे स्क्रू को इसमें लगा दीजिए।
सारे स्क्रू लगाने के बाद इस पैनल को वापस से प्लग कर दीजिए इसमें, और इसे लगाने के बाद इसका जो स्क्रू है उसे भी आप इसमें लगा दीजिए वापस से। इसके बाद सिंपली आपको बैटरी को प्लग इन करना है, तो आप बैटरी को प्लग इन कर लीजिए। अब आप लैपटॉप को ऑन करके और म्यूज़िक प्ले करके देखिए क्या स्पीकर आपके वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इसके बाद आप देखिए अभी मैं एक म्यूज़िक प्ले करता हूँ, बट मैं वॉल्यूम कम रखूँगा क्योंकि कॉपीराइट क्लेम हो सकता है, तो इसलिए किसी भी गाने को ले लेते हैं और कम वॉल्यूम पे मैं आपको एक बार सुना देता हूँ। सो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप हमें हमारे मेल एड्रेस पे हमें बता सकते हैं। सो गाइस, थैंक यू।